अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। जी तो वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज के व्लॉग में हम क्या करने वाले हैं ये आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलता रहेगा। सबसे पहले तो ये बताऊँ कि नयाब की कंडीशन अभी तक ठीक नहीं है, स्टिल उसको टेम्परेचर है और कल मैं डॉक्टर के पास गया तो उसने मेडिसिन दी है 5-6 दिनों की, उसका कोर्स करवाना पड़ेगा, तो तब तक वो बेड रेस्ट पर है। बाहर आपको दिखा देती हैं जी क्या सिचुएशन है, मौसम कैसा है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है अम्मा? क्या बताइए, क्या हो रहा है जी? ऑमलेट हो गया? क्या बात है जी। पराठे तैयार हैं। अच्छा अभी उठी है ना यार, तबीयत थोड़ी ख़राब ही है। अच्छा हाँ, तो बेड रेस्ट के लिए। आपकी तबीयत कैसी है? बेहतर है। अच्छा अम्मी, आज मुझे नाश्ता मैं करके निकलूँगा रेडी होके। मुझे जाना है सबसे पहले गाड़ी का ऑयल चेंज करवाना है और उसके बाद से मुझे लैपटॉप का काम करवाना है। तो ये दोनों चीज़ें होंगी। गाड़ी का ऑयल चेंज होगा I8 में, वहीं से फिर मैं पिंडी निकल जाऊँगा। तो पिंडी से कोई चीज़ें तो नहीं मंगवानी? वो ले आना कुलचे अगर बाकी खानी हो तो बनी जाओ। चला जाऊँगा। हाँ टिश्यू रोल सस्ते हैं वहाँ पे, वो ले आना। ठीक है, बागर खानिया कुलचे और पिंडी की बागर खानिया जो है वो बड़ी ज़बरदस्त है और कुलचे भी। तो ओके, guten Morgen. How are you feeling now? Yeah, so. Huh? So. So? I'll bring the another bottle too, okay? Yeah. Okay. She's watching what? Mr. Bean? Charlie Chaplin? Nein, sorry, ich hatte not really this. It's a German Charlie. The third one and the door is stupid. Okay. Yummy? आगे है नहीं? नहीं, अंदर ही है। The breakfast is ready. Come. अच्छा जी, तो आज की हमारी रूटीन ये है कि सबसे पहले ऑयल चेंज करवाने जाना है मैंने गाड़ी का, और वो होगा I8 मरकज़ में, लिक्की मौली की शॉप है। क्योंकि इसमें पहले भी जो हमारी गाड़ी में ऑयल डाला हुआ था वो लिक्की मौली का था, तो वो डलवाऊँगा। और उसके बाद फिर वहाँ से मैंने जाना है रावलपिंडी, वहाँ जाके 6th रोड पे दुबई प्लाजा है जहाँ पे लैपटॉप की बहुत बड़ी कंप्यूटर पीसीज़ की मार्केट है। वहाँ से जाके मैंने अपने लैपटॉप को ठीक करवाना है। एक तो उसकी विंडोज़ अपडेट करवानी है, दूसरा बायोस का उसका कोई इशू आ गया उसके पासवर्ड का, तो उसके पैसे दे के तो वो सेटिंग करवानी है। और उसके बाद फिर वहाँ से रावलपिंडी जाना है बनी। बनी से कुलचे और बाकर खानियाँ लेनी है, अम्मा जी की फरमाइश है। तो आज के दिन हम लोग यही काम करेंगे। ऑफिस आज के दिन तो मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन यह कि फ़ोन पे मेरा ज़्यादातर काम फ़ोन पर ही होता है, तो साथ साथ फ़ोन पे काम शाम भी होता रहेगा और साथ व्लॉगिंग भी होती रहेगी, और जो बाकी के काम है वो भी होते रहेंगे। आपको साथ साथ बताता रहूँगा कि क्या क्या सीन है। तो चलें जल्दी से अपना नाश्ता कर लेते हैं। नाश्ता जी हमारा रेडी हो चुका है। अम्मी साथ आके बैठ के नाश्ता करना है। तो चलें जी नाश्ता करते हैं, मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। A few moments later. अच्छा जी, मैं रेडी हो चुका हूँ, शावर वगैरह मैंने ले लिया है। आज मैंने ट्राउज़र और हुड वगैरह पहना है क्योंकि बाहर सर्दी ज़्यादा है, धूप है नहीं। तो चलते हैं, चल के अपना लैपटॉप उठा लेते हैं। और टेडी बेयर, आई एम गोइंग नाउ। ओके, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़। या ये ज़ीद स्पेटर जॉगर्स किधर है अम्मी? नहीं। चले नमाज पढ़ के फिर जाना। अच्छा नमाज का टाइम हो गया, चले नमाज पढ़ के निकल जाता हूँ। वज़ू मैंने किया हुआ।
अच्छा जी, मैं नमाज़ पढ़ लूँ और नमाज़ पढ़ने के बाद फिर निकलते हैं आगे। अच्छा माँ, मैं चलता हूँ, मैं लेट हो जाऊँगा। अभी का टाइम हो रहा है, 1:45 होने लगे हैं। मैं तकरीबन मुझे लग जाएंगे 5 से 6 बजे तक मैं घर आऊँगा। ठीक है। ओह नहीं, आप ये लैपटॉप का बैग पकड़े। आप लैपटॉप का बैग, अम्मी आप लैपटॉप का बैग पकड़े। हल्का है, चल तू थल्ले। आप इधर हैं, आप ये पकड़े। सुब्हानल्लज़ी सख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सफ़र की दुआ जी हमने पढ़ ली है। मौसम आज क्लाउडी है। तो अभी मैं यहाँ से जाऊँगा जी, B17 से एग्ज़िट करूँगा। जिस सोसाइटी में मैं रहता हूँ उसका नाम B17 है। तो यहाँ से बाहर मैं निकलूँगा जी मार्गला रोड की तरफ। मार्गला एवेन्यू क्रॉस करके मैं जाऊँगा जी I8 मरकज़। वहाँ पे लिक्वी मॉली का बड़ा सा आउटलेट है, उनका जो है फर्स्ट चेन उधर ही है। तो उधर से जाके हम ऑयल चेंज करवाते हैं और वहीं I8 से फिर हम जाएंगे जी दुबई प्लाज़ा अपना लैपटॉप का काम करवाने। तो आज के दिन में ये 2 काम करने और उसके बाद जी अगर हमें टाइम मिलता है तो फिर मैंने वहाँ से बनी जाना है। बनी थाना बनी एक जगह पिंडी में बनी, वहाँ जाके वहाँ से जी कुलचे और बाकरखानियाँ लेनी है। तो लेट्स सी, अब देखते हैं कि कौन कौन सा काम आज के दिन हम कर सकते हैं। तो यहाँ से तकरीबन 40-45 मिनट की ड्राइव तो मैप्स पे बता रहे, तो तकरीबन समझ लें कि घंटा मुझे लग ही जाएगा वहाँ पहुँचते हुए। ये जी अब हम GT रोड की तरफ चढ़ चुके हैं। ये सामने जी आता है B17 और GT रोड से टूवर्ड्स हम लोग जा रहे हैं तरनोल की तरफ। ये आ जाता है जी मार्गला रोड। और B17 के बाहर ये जो रोड मार्गला रोड है, इससे हमें अब इतना फ़ायदा है कि पहले हमें ख्वार होकर थ्रू आउट कश्मीर हाईवे वाली तरफ जाना पड़ता था और फिर वहाँ से इस्लामाबाद को एक्सेस करना पड़ता था। अब इधर आके ये फ़ायदा हो चुका है कि यहाँ से अब हम लोग तकरीबन यहाँ से 15 मिनट्स में आप F10 पहुँच जाते हैं और फिर F10 से आगे आप इजीली इस्लामाबाद में कहीं भी जाना चाहें, ब्लू एरिया वगैरह आप आराम से जा सकते हैं। तो ये एक बड़ा फ़ायदा हो गया इस रोड के आने से। A few moments later. व्यूअर्स, मैं पहुंच चुका हूँ I8 मरकज़ और यहाँ पर ये जी लिक्वी मॉली की आउटलेट है। चलते हैं, इनसे चल के रेट लेते हैं कि गाड़ी का ऑयल कितने में चेंज होगा और क्या हिसाब किताब है। और ये देखिए, ये भी काला भी नहीं हुआ, कंडीशन बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जो 540 हमारा वो उसकी तकरीबन 15,000 तक लिमिट होती है। तो ये भी कितने चल जाएगा? 1500। हाँ 1500। ठीक हो गया यार। मैं आया था इधर लिक्वी मॉली के ब्रांड पे, यहाँ पर तो ऑयल इनके पास नहीं है फ़िलहाल। ये कह रहे हैं 1000-1500 ये मज़ीद चल जाएगा। तो चलाते हैं जी इसको आपके कहने के ऊपर। ठीक है। अच्छा, मैं इनके पास आया था, मैंने इनसे बोला कि जी ऑयल चेंज कर दें। अभी हारून भाई हैं यहाँ पे, ये कह रहे थे कि आप इसको भी चलाएं, ये चलेगा 1500-2000 किलोमीटर मज़ीद चलेगा। तो चलें 2000 किलोमीटर इसको और चलाते हैं और उसके बाद फिर नेक्स्ट टाइम में आके चेंज करवा लेंगे। चलो, लिक्वी मॉली का ये फ़ायदा है कि इसका जो ऑयल है 15 से 15,000 किलोमीटर भी लेके चलता है आपको। अगर एक ही दफ़ा 15,000 का आप चेंज करवा रहे हैं ऑयल, तो आपका 15,000 किलोमीटर तक चलेगा। आपको दोबारा इतनी जल्दी चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब यहाँ से चलते हैं पिंडी। पिंडी चल के अपना जो लैपटॉप वाला काम है वो करवा लेते हैं। अच्छा जी, ये अब हम लोग दुबई प्लाजा पहुँच चुके हैं पिंडी में, और सिचुएशन आप देख सकते हैं आपके सामने है। रश ही रश लगा हुआ है, लेकिन चलते हैं, चल के देखते हैं हमारा लैपटॉप यहाँ ठीक हो सकता है आज या नहीं। 2 hours later. ये जी पिंडी की ये थाना बनी के बिल्कुल करीब करतारपुरा लगता है, ये पुराना इलाका बड़ा। इसकी ये दुकान है यहाँ पर तारिक बेकरी के बिल्कुल सामने। तो यहाँ से जी हम लोग ले रहे हैं बाकर खानियाँ और कुलचे। अच्छा व्यूअर्स, अब हम लोग जा रहे हैं जी वापस अपने घर की तरफ। तो आज का दिन बड़ा हेक्टिक रहा। जो विंडोज़ है वो नहीं डाल सकी, क्योंकि जो इसमें मैंने एसडी कार्ड डलवाया था वो सही काम नहीं कर रहा था, जो मैं वाकैंड से मैंने डलवाया था। तो मुझे अब दोबारा वाकैंड जाना पड़ेगा उसी बंदे के पास। उससे मेरी फ़ोन पे बात हो गई थी। मैंने उसे बताया कि जी आपने जो इसमें ड्राइव हार्ड डिस्क की जगह जो ड्राइव थी वो डाली है वो सही नहीं है। तो वो कह रहा था कि आप कल आ जाए मेरे पास, तो मैं इसको कर दूंगा ठीक। तो उसके बाद फिर हम पिंडी गए। हाँ, अम्मी ने जो काम कहा था कुलचे और बाकर खानियाँ वो मैंने ले ली हैं, वो पीछे पड़ी हुई है सीट पे। तो बस थक गए यार, ऊपर से तबीयत भी बड़ी ज़्यादा ख़राब हुई हुई। आज तबीयत ठीक नहीं है, टेम्परेचर भी फील हो रहा है और साथ थोड़ा टाइम पहले वॉमिटिंग सी भी हो रही थी। तो घर जाऊँगा, रेस्ट करूँगा। फ़िलहाल कोई हिम्मत नहीं है काम करने की। कल देखते हैं अगर तबीयत थोड़ी बेहतर हुई तो फिर उस लैपटॉप वाले के पास जाके इसका जो हार्ड ड्राइव का मसला है वो सॉल्व करवाते हैं। तो फ़िलहाल अभी हम लोग मारगला रोड के ऊपर हैं, तो जी घर पहुंचते हैं इंशाल्लाह, फिर आपसे बात करते हैं। अच्छा जी, तो मैं रावलपिंडी से वापस आ गया था और तबीयत मैंने जैसा आपको बताया था कि मेरी ठीक नहीं है, तो मैं बस अब सोने लगूँ। तो आज के व्लॉग को यहाँ पर एंड करते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। और एंड पे जाते जाते मैं कहूँगा चैनल पे आने वाले जितने भी लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। और बस थैंक यू सो मच। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।